तो हेलो गाइस, आज का एक्सपेरिमेंट इस गाड़ी के ऊपर है। चलिए, इसका क्या है, इसका साइलेंसर जो है मॉडिफाई करेंगे। इसमें बोतल लगा देंगे, उसके बाद देखा जाए आवाज़ कैसा आता है इसका। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये बंदा स्टार्ट करने जा रहा है। चलो स्टार्ट। आवाज कर सकते हैं आप लोग। तो गाइस अब ये बंदा आगे तक चला कर दिखाएगा। चला कर दिखाओ। चल।